सबसे पहले हमने ये स्पोर्ट 2007 फ्रेश इंस्टॉल करना है, जैसा कि ये मैं कर चुका हूँ। फिर इसकी लॉन्च फाइल डिलीट कर देनी है, ये डिलीट कर दी, ठीक है। फिर जो इस पेज पे गिवन होगा सॉफ्टवेयर गेम्स एंड पेज पे गिवन होगा, ये है रूस्टर, ये सुंदर 256 बैट पैक एंड वर्ल्ड कप T20 2016 5, ये 5 को हम इंस्टॉल करेंगे। इस 5 को हम वहीं इंस्टॉल करेंगे जहां हमने EA Sport 2007 इंस्टॉल किया होगा। ये नेक्स्ट, ये नेक्स्ट, ये EA Sport 2007 ये हमने इंस्टॉल कर दी। फिर हम रूस्टर को ओपन करेंगे, ये रार फाइल है। ये रूस्टर ओपन हो गया, हमने इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है डेस्कटॉप पे। मैं कर चुका हूँ, ठीक है, मैं कर चुका हूँ। ये रहा रूस्टर, इसको आपने कॉपी करना है, ठीक है। फिर मैंने इसको डॉक्यूमेंट्स में जाना है, डॉक्यूमेंट्स में EA Sport 2007 का फोल्डर आएगा, हमने इसको वहाँ पास्ट कर देना है। ये पास्ट कर दिया, ठीक है, ये आ गया है, पास्ट कर दिया हमने। फिर बैट पैक रह गया है, उसको भी इंस्टॉल करना है। जहाँ हमने EA Sport 2007 इंस्टॉल किया होगा, इसको भी वहीं इंस्टॉल करना है, एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। ये रहा EA Sport 2007, इसको भी हमने वहीं करना है, ठीक है। पाँच हो गई, 5 हो गए, फिनिश। ये हो रहा है, ये भी फिनिश, ठीक है। जहाँ हमने अब गेम इंस्टॉल किया है हम वहाँ जाएंगे, ये रहा, एंड देन अच्छा, ये 5 हमने जो इंस्टॉल की थी ये फोल्डर के अंदर आई है, ये देखें, ये फोल्डर के अंदर आई है। इसको हम ओपन करेंगे और सिलेक्ट ऑल करेंगे। सेलेक्ट ऑल करके हम इसको कट कर देते हैं, ठीक है। फिर ये इसको जहाँ पर हमने EA Sports किया है ना, इसको वहीं पास कर देना है हमने, ठीक है। ये पास्ट डायरेक्ट, ये ऑप्शन आएगा, इसको हमें यस करना है और ये बोथ फाइल्स ये करना है, ठीक है, स्किप नहीं करना। ये आपका गेम तैयार हो चुका है। फिर इसकी लॉन्च फाइल ये रही, आप इंजॉय करें गेम वर्ल्ड कप T20 2016। This video is present by Software Games and Movies page. Okay, enjoy your game.